ये भावनाओं का लहराता समंदर, कलेजे से उठता हुआ ये ज्वार भाटा, क्यों उस शान को मचलता रहा मन, जबकि वहां तक पहुंचने की राह कितनी तो दुर्गम, कैसी तो दुर्गम, फिर भी चला है वहीं, बार बार भटका है, फिरता है उसी वन में जहाँ जमीन को बामुश्किल छूती है धूप, वहीं जहाँ इस काया को खो जाना है एक रोज, फिरना है उसी वन में जहाँ लहराता है पतझड़, जहाँ नदी कलकल करती है और पुकारती है कि मेरी ही तरह तुमको, जहाँ हर बूटा अपनी एक कहानी कहता है, जहाँ पत्ते फूलों के मानिंद झड़ते हैं और जहाँ की गंध तुम्हारी गंध को चीमती है। अगली कविता है मेरी आस्थाओं के देव। दुख बड़ा था पर उतना नहीं जितना प्रेम बड़ा था, प्रेम जिसने अन्याय से बचाया, प्रेम जिसने अन्याय कराया, जीवन के रण में कितने ही रोज लड़ना पड़ा था स्वयं से, कितनी ही रातें गहन अंधेरी मृत्यु की प्रतीक्षारत झिंगुरों के संगीत से भरी, जीवन को होम होना था एक रोज, वह हुआ। प्रेम को करना था मंत्रोच्चार, मृत्यु को अतिथि होना था और लौट जाना था अपने नगर, और तुमको मेरी काया से जन्मे तुम मेरी आस्थाओं के देव, एक रोज तुम्हें मुझ में ही विलीन हो जाना था। मैं तुम्हारे नाम का भूत लगाए डोलूंगी जंगल जंगल, धरती और आकाश तले, सहस्त्राब्दियों अनंत काल तक, और ये संसार एक दिन मुझे तुम्हारे नाम से पुकारेगा। अगली कविता है लौट आओगे तुम। वर्षा लौटेगी तो लौट आओगे तुम भी, कहोगे पाँव में लगा है खींच, जरा जल तो लाओ, चूल्हे में आग सुलगती होगी, तुम्हें देखकर भभक उठेंगी लकड़ियाँ, आज की ढेरी से कोई नीचे गिर पड़ेगी, पेड़ों से झड़ने लगेंगे कल के उतरे हुए फूल, चौरे की तुलसी झूम झूम उठेगी, कदम पर बैठी कोयल चुपचाप सुनेगी तुम्हारे मीठे बोल, हल्की वर्षा गहरी में बदल जाएगी, बूंदों के जोर से थिरक उठेगी टीन की छत, तुम चौके में बैठकर मांगोगे गुड़ और पानी, मैं तुम्हारे मुंह में मिश्री की डली खोलूंगी, पकाऊंगी तुम्हारे लिए मकई की रोटियां और सन के फूल, चिड़ियों को चुगाऊंगी चावल और चुपके से निहारूंगी तुम्हारी आंखों के बैंगनी डोले, तुम मेरी पीठ पर उतार देना थकन, मैं तुम्हारी बांह से लग सोई रहूंगी, घिर घिर आएंगे मेघ और जब भीषण हो उठेगी वर्षा, गहराएगा अंधकार उस सांझ को घिरती बेला में, दो जोड़ी अधूरी आंखों से हम देखेंगे वह दुर्लभ क्षण, जब घनघोर वर्षा में तारापथ से गुजर रही होगी बबुल पंक्ति। अगली कविता का शीर्षक है मैं किसी कालिदास की मलिका नहीं। मैं किसी कालिदास की मलिका नहीं, जो तुम्हारे हृदय के असत्य और मेरे हृदय के सत्य को एक किए रहती जन्म जन्मांतर। क्या मैंने सत्य को चुना, यही मेरा अपराध हुआ है, या प्रेम के साधकों की मैं सबसे प्रिय कीड़ा स्त्री रही, इस कारण मैं दंड की भागी हूँ। नहीं हूँ मैं जयशंकर की कथा की मधुलिका, जो बनाती तुम्हें दंड का भागी स्वयं के जितना ही, और कहती यह पुरस्कार हमारा साझा है प्रिय, वैसा साहस मैं कहाँ से लाती। मैंने तुम्हारे कलंक भी अपने सिर ढोए हैं, बनी हूँ कलंकिनी मगर तुम्हें बचाए रखा है प्रिय पुरुष, जैसे माताएं छिपा लेती हैं आंचल में अपनी संतान को विपत्ति के क्षण में। मैं तुम्हारी माँ नहीं, बहन नहीं, पत्नी नहीं, तुम्हारी प्रिया भी नहीं हूँ मैं। नहीं है मेरा तुमसे कोई रक्त संबंध, मगर मेरा तुमसे पीड़ा का नाता है प्रिय, नाता है उस रूप का जो मेरे हृदय में आज भी उठती है तुम्हारे लिए। तुम्ही मेरे लिए आकाश दीप हो, मेरे जीवन का सबसे जगमग सितारा, मेरे हृदय में चंपा की हृदय सा हाहाकार है, जहाँ प्रेम और क्रोध एक साथ पलते हैं, जहाँ घृणा विषैली कर देना चाहती है प्रेम की नदी, मगर मैं घृणा के क्षणों में भी नहीं भूल पाती हूँ यह, मैं तुमसे प्रेम करती हूँ पुरुष, करती रहूंगी हमारे जीवन के खंड खंड होने तक।
मैं तुम्हारे जीवन का सबसे घना अंधकार हूँ, रहूंगी, जिसे तुम कभी काट नहीं पाओगे, जैसे मैं कभी नहीं बिसरा पाऊंगी। यह कि मेरे जीवन का सबसे दुर्गम और अंतरंग हिस्सा तुम ही हुए होगे। अगली कविता है प्रेम का सौभाग्य। प्रेम का सौभाग्य मेरे लिए तो नहीं, फिर भी उसी जल से सिंचा है तन मन। मेरे भीतर बह रही रक्त नदी में कितना कुछ डूब गया है बीते कल का, फिर भी उसी जल से धोए हैं पाप, किए हैं प्रायश्चित। उसी के कारण बार बार देखा है मृत्यु का मुख, उसी की बूंद से जाग उठी हूँ किसी प्रेत की भांति। वही जो कलेजे में तीर सा अटका है, धस गया है नाड़ियों में, और मैं भोग रही हूँ पीड़ा का सुख। तृप्त नहीं होता है मन इतना घायल होकर भी, प्रेम की भूख अनंत हो गई है, अनंत हो गई हैं पीड़ाएं। मैं पुष्प नहीं चढ़ाती हूँ तुम्हें अब देवता, ना ही तुम्हारे भार पर करती हूँ चंदन का तिलक। बारंबार करती हूँ तुमको वही मन अर्पण, और तुम देव होकर भी कितने निष्ठुर, कितने क्रूर हुए हो मेरे प्रति। अगली कविता का शीर्षक है उस गुलमोहर तले। कितना भरा है ये मन, या कितना रीतापन है भीतर, इतना कि सोचती हूँ तुम यहाँ होते तो तुम्हारे कांधे पर रख लेती सिर, अपने आंसुओं से भिगोती तुम्हारी सर, तुम्हारी बाहों में झूल झूल जाती, तुम्हारे सीने में छुपा लेती हूँ, तुम्हारे गालों पर टिका देती हथेलियाँ। तुमसे कहती कि सत्यानाशी का पौधा फूलों समेत मेरे गले में उगाया है, मेरे सीने पर लहराते हैं सरसों के फूल। मन की जमीन पर अब तक बिखरे पड़े हैं तुम्हारे झूठे बेल, जो चखे थे तुमने एक रोज, मगर तुम नहीं हो, और मेरे सिर से पांव तक नाचती हैं कामनाओं की मछलियाँ, और जेठ दोपहरी की धूप से जल उठे हैं पांव। तुम नहीं हो, और मैं एड़ी की खिली दरारों में भरती हूँ टेसू के दहकते फूल, मसलती हूँ कामनाएं, पुकारती हूँ तुमको कितने आबे, कितनी चाहना से। इस घने वन में आओ प्रिय, डुबो दो मेरे पांव प्रेम की नदी में, छाँव में ले चलो साथी, ले चलो उस गुलमोहर तले, जिसे तुम अपना कहते हो, जो तुम्हारे मन में खिला रहता है। अगली कविता का शीर्षक है वासनाओं की जाग के दिन। वासनाओं की जाग के ये दिन है, मन के सूखे कुएं को जल से सिक्त करने के दिन। नंगी टहनियाँ नई कोपलों के इंतजार में डोलती हैं बेसब्र, भटकती हूँ मैं नंगे पाँव तुम्हारी ही प्रतीक्षा में। मेरे पाँव पर कितनी रेत चढ़ गई है देखो, कितने चुभे हैं तलवों में कंटक, फिर भी धरती की छाती में जब जब उतरते हैं खुरपे, तो प्यास से भरा कंठ और प्यास से भर उठता है। आंखों में चुभती रेत को तुम्हारी अंजुरी में भरे जल से धोने के दिन है मौसम की गुलाबी होने के। तुम्हारे कान और मेरे गालों का रंग एक हो गया है, उतना ही लाल जितने दाड़िम के फल होते हैं। हवाओं ने बुहार दी है सड़कें हमारे लिए, घोलती है हमारे सीने में मिठास। अनार के पत्तों की ओट में चूमते हैं हम एक दूजे को, और फूलों का नारंगी हमारे होठों पर उतर आया है। कितने आवेग से तुम मसलते हो कोमलता, पेड़ से छनकर आती धूप चुपचाप देखती है ये कौतुक इतनी डूब से कि बेख्याली में बिखरता है इंद्रधनुष, और सिर से पांव तक कितने ही रंग हमारे चक्कर लगाते हैं। अगली कविता है अंतिम बार। अंतिम बार कब देखे थे अरहर के फूल, आम का बौर कब झड़ते देखा था, कब देखा था बादल को गुलाबी होते, गुलाबी से धूसर मटमैला और अंधकार में विलीन होते हुए। चांद को कब देखा था और चांदनी को बिखरते हुए, कब छुए थे सेमल के फूल, चिड़ियों को कब चुगाए थे चावल। अंतिम बार कब देखे थे गौरैयों के झुंड, वे सब जो मुझे मेरी काया से पहचानती थीं और अपनी भाषा में लगाती थी मेरे नाम की पुकार। मुस्कान कब देखी थी, कब चखा था आंसुओं का स्वाद। मुझे अब सिर्फ माथे पर बिखरा जाला याद रहता है, यह नहीं याद ठीक ठीक कि कैसे कड़कती है बिजली, वर्षा कैसे होती है, पेड़ कैसे झूमते हैं मगन होकर, घुमड़ते कैसे हैं मेघ,
बिखर आती हैं मेघमालाएं। वह संगीत भी नहीं याद जो तुमने मुझे सुनाया था, मगर तुम याद हो मुझे, जबकि कितना कुछ अब मेरी विस्मृति का हिस्सा है। क्या मैं बहुत पुरानी हो गई हूँ? ये देखने के लिए मेरे पास कोई आईना नहीं है। दिन, महीनों, वर्षों, सदियों जितनी पुरानी, या फिर कितनी। पत्तों के खड़कने पर सिर्फ चौंक पड़ना याद रहता है। इसके सिवा जीवन के सब आश्चर्य बुझ गए हैं। तुम्हारी कही हर बात पीड़ा में बदल गई है। प्रेम में कहा गया शब्द एक दिन पीड़ा का पुंज बन जाता है। यह बात कितनी देर से समझ पाई हूँ। पीड़ाओं के पेड़ तुमने देखे हैं कभी? तुम आओ, तुम्हें दिखाऊंगी। उन्हें तुमने बोया और मैंने सींचा है। मैं उसी दुनिया में रहती हूँ अब, जो तुमने मुझे दी है, स्मृति और विस्मृति के बीच, जहाँ झूलता रहता है